हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम कुछ अलग करने वाले हैं। बने रहिए इस वीडियो को अंत तक जरूर। तो फ्रेंड्स, हम जा रहे हैं हमारे दन्नों के साथ 3 इडियट्स की सवारी बनके। तो बने रहिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो फ्रेंड्स, हम लोग पहुंच गए हैं। एक्चुअली हम लोग सियांग में आए हैं मछली पकड़ने के लिए, लेकिन पता नहीं मछली है कि नहीं, मछली मिलेगा कि नहीं, पकड़ पाएंगे कि नहीं। तो बने रहिए इस वीडियो को, प्लीज़ फ्रेंड्स सपोर्ट कीजिए, देखिए वीडियो को अंत तक। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये है हमारा ब्यूटीफुल सा मिनी सियांग रिवर और अभी हम इसमें फिशिंग करेंगे। एंड फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ का पानी कितना क्लीन है। विदाउट फिल्ट्रेशन आप यहाँ का पानी डायरेक्ट ड्रिंक कर सकते हैं। Next, ये देखिए। फ्रेंड्स, हम फिशिंग करके थक गए थे तो हमने सोचा थोड़ी सी सैंड से खेल ले, तो हम बच्चों की तरह खेलने लग गए।
शूटिंग ओवर हो गया है तो हम घर वापस जा रहे हैं, रिटर्न बैक टू होम। तो फ्रेंड्स हम आ गए हैं सियांग से वापस अभी। उसके बाद मैं नहा के फ्रेश हो चुकी हूँ। फ्रेंड्स मुझे आपको ये बताना था कि हम गए थे मछली पकड़ने के लिए, बट हमें मिला क्या, 1 मिनट दिखाती हूँ। स्नेल, बट फ्रेंड्स मैं बहुत खुश हूँ जो हमें स्नेल्स मिला, क्योंकि ये मछली तो मार्केट में अवेलेबल मिल जाता है, बट स्नेल्स आर नॉट सो इजीली अवेलेबल इन द मार्केट एंड इट इज़ वेरी कॉस्टली ऑल्सो। तो मैं बहुत खुश हूँ जो हमें स्नेल्स मिला। एंड फ्रेंड्स ये भी कहा जाता है कि स्नेल्स खाने से हमारा आइज का पावर इंक्रीज होता है, तो ये बहुत हेल्दी है हमारा हेल्थ के लिए। तो मैं बहुत खुश हूँ एंड अभी हम इसको टेस्टी से बना के खाएंगे ये। एंड फ्रेंड्स मेरा आज का वीडियो यही तक था, और अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।